स्टार्ट ये किसकी है? ये होंडा वीटेक इंजन नहीं होता। अब उधर से आ रही है। फार्मूला वन अब क्या करूं? मस्टैंग हैं? लैम्बो लैम्बो मस्टैंग कर रही हूँ। मस्टैंग किया। रुक दी। अब लॉक जो मारती है गाड़ी। इस तरह फटते हुए ड्रैग रेस। वो जो गाड़ी नहीं मार दी, क्या मार दी? चक मार दी, क्या कहते वो हैं? लॉक लॉक वो जो गेयर खराब लगता है वो वाला करना हो। तूने एक दफा किया भी था क्या? जो गेयर खराब लगा तो वो आवाज आती है गाड़ी से। क्या वो मुझे नहीं समझ आ रही क्या बोल रहा है। मतलब जैक डाउन स्पीड ज्यादा है और गियर शिफ्ट डाउन कर दो। अच्छा स्पीड ज्यादा है उसको फिर एक और शिफ्ट। हाँ शिफ्ट डाउन कर। अब मतलब अभी तीसरे गियर पे गाड़ी जा रही है ना, तीसरे से मैं दूसरे में डालूंगा। बाइक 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 अब बाइक उठा है। अब बाइक गुजरेगा। और क्या? अब प्लेन मार ना, देखते हैं आवाज कैसी।